guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are good and fine, and I'm also very great. So today video is all about what's inside my fridge. So now I'll show you कि मैं अपने फ्रिज में क्या क्या रखती हूँ कैसे वैसे. So let's start. तो यहाँ पे ये मैग्नेट्स या तो सबसे पहले अगर हम यहाँ बात करें तो यहाँ पे सारी बॉटल्स रखी हुई है. यहाँ पे ये चॉकलेट का सेक्शन है, बट अभी सिर्फ एक ही चॉकलेट रखी हुई है क्योंकि अभी हम खाते में अवॉइड कर रहे हैं चॉकलेट्स वगैरह. तो यहाँ पे सारे स्पाइसेस वगैरह जो भी लाइक सीजनिंग वगैरह के लिए, जैसे ऑरिगेनो सीजनिंग, सम रस्क, रोज़मेरी और ये सब पेटल्स वगैरह इसमें यहाँ पे, और लाइक कुछ आई कूलिंग्स वगैरह ये सब यहाँ पे रखे हुए हैं. ऊपर वाले सेक्शन में सारी सॉसेस, डिप्स, अमूल क्रीम, न्यूटेला, और यहाँ पे ये पिज़्ज़ा सॉस, ये भी पिज़्ज़ा सॉस सेक्शन में ये सब रखा हुआ है. और अगर ऊपर की बात करें तो यहाँ पे ये सारी सैलड, बारबेक्यू सॉस, सैलड सॉस, पेरी पेरी, फ्लैक्स सीड्स, ये सब ही मिलेगा तुम्हें हमारे फ्रिज में ना. और यहाँ पे ये चिया सीड्स और कुछ सोडा वाटर टाइप्स यूजली रखे हैं जस्ट. यहाँ पे ये मिंट और कोरिएंडर सॉस होममेड, एंड ये रेड चिली सॉस और गार्लिक वगैरह का सॉस है, और ये कोरिएंडर सो ये केचप, एक्स्ट्रा बारबेक्यू सॉस, एंड ये रवा डोसा पाउडर. तो इसको जस्ट कुछ नहीं करना होता, जस्ट बनाना होता है, ये भी कभी कभी. सो इस सेक्शन में सारा लाइक जो भी, जैसे ये कर्ड पे ही बनी हुई कर्ड है, और मलाई, इसमें दूध, और ये भी दूध है भूख का कान्हा जी का. यहाँ पे ये कॉफ़ी, ये ब्राउन शुगर और आंवला. इस सेक्शन में सिर्फ ये रखा है. एंड अगर इस सेक्शन की बात करें तो यहाँ इस सेक्शन में यहाँ पे सारे फ्रूट्स, चेरीज और लीचीज, इसमें जामुन, और इसमें सारी लाइक बेल पेपर्स, कैप्सिकम्स और कैरेट्स. और अगर आप एयर टाइट में रखोगे ना ये सब चीज़ें तो ये लॉन्ग टाइम के लिए ना फ्रेश रहती हैं, जल्दी से ख़राब नहीं होती हैं. एंड अगेन अगर आप इससे नीचे वाले सेक्शन में यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे भी वही, इसमें सारे फ्रूट्स वगैरह ही रखे हैं. एज यू कैन सी एप्पल, एंड अगेन यहाँ पे भी फ्रूट्स, पपाया, वाटरमेलन. तो ये और मेरे को ना फ्रिज की बात हो, वार्डरोब की बात हो, किसी भी चीज़ की, मेरे को हर चीज़ बहुत ही ऑर्गेनाइज वे में पसंद है. लाइक आप देख भी सकते हो मेरे को हर चीज़ ऑर्गेनाइज. एंड अगर इस सेक्शन की बात करें तो इस ड्रॉर में हमारा लाइक अमूल बटर, ब्रेड, ग्रैनुला, some more granola, पापड़, और इसमें some chocolates, टॉफीज, वो भी कुछ चेलीज वगैरह. सो इस ड्रॉर में ये सब, इसमें सारी वेजिटेबल्स लाइक टमाटर, पुदीना, हरी मिर्च और नींबू, करेला, क्यूम्बर, बॉटल गार्ड, टमाटो, कटहल, कैप्सूल. तो ये था लाइक अपर वाला जो सेक्शन होता है फ्रिज का, वो ये. एंड अगर इसको हम तो इस सेक्शन की बात करें तो इसमें फर्स्ट ड्रॉर में सारी आइस क्यूब्स वगैरह रखी हुई हैं, आइस पैक,
सम मटर और आइसक्रीम का बॉक्स इस सेक्शन में है। और इस सेक्शन में लाइक जितने भी हमारे एक्स्ट्रा ड्राई फ्रूट्स वगैरह लाइक ब्लूबेरीज सो इस सेक्शन में सारा वो भी जो भी एक्स्ट्रा है वो सब है। सो ये था मेरा। I know it's quite weird, but I thought why not? So yeah, it's a candid one because ये जैसा था वैसा ही था। मैंने उसमें कुछ चेंजेस नहीं किए थे कि लाइक मुझे आप लोगों को शो करना है तो मैं इसको पहले ऑर्गेनाइज करूँगी, नहीं, ये वैसा ही था। So guys, if you enjoy this video, please do like, share and comment. Also don't forget to subscribe my channel. Love you all, bye.